हेलो स्टूडेंट्स, वेरी गुड मॉर्निंग। स्टूडेंट्स, हम लोग 5th स्टैंडर्ड ऑनलाइन क्लासेस में हैं। आज हम लोग सीखेंगे जीके। तो स्टूडेंट्स, जीके में आज हम लोग सीखेंगे 30 चैप्टर, जिसमें लिखा है साउंड्स ऑफ एनिमल्स। फिल इन द ब्लैंक्स विथ द हेल्प ऑफ द साउंड ऑफ एनिमल्स। मतलब जानवरों की आवाज़ की मदद से रिक्स दान बारे। मतलब देखो, आप फिलिंग द ब्लैंक्स देख पा रहे हो और आप देख पाओगे साइड में सब एनिमल्स का पिक्चर्स दिया गया है और एक एक एनिमल्स का नाम दिया गया है। तो जो एनिमल्स का नाम दिया गया है वो एनिमल्स जो साउंड निकालते हैं वो साउंड का नाम आपको लिखना पड़ेगा। ओके, फिलिंग द ब्लैंक्स में भरना पड़ेगा। तो एनिमल्स में से देखो, एलिफेंट, लायन, मंकी, हॉर्स लेफ्ट साइड में था, अभी राइट साइड में है गोट, पिजियन, क्रो और स्नेक्स। ये छोड़ के भी बहुत सारे एनिमल्स का नाम दिया गया है, उसका साउंड आपको लिखना पड़ेगा। और अब जो बॉक्स है, देखो बॉक्स में लिखा गया है साउंड्स का नेम। तो इसमें तो उल्टा सीधा करके दिया गया है, लेकिन बॉक्स में से आपको सही आंसर चूज़ करके फिलिंग द ब्लैंक्स में लिखना पड़ेगा। ओके, तो नंबर 1 जो एनिमल्स का नेम दिया गया है, इसमें क्या लिखा है? ए बुल। तो बुल जो साउंड निकालता है उसको क्या बोलते हैं? बेलोज। और इसका स्पेलिंग आएगा क्या स्टूडेंट्स? BELLOWS। नेक्स्ट एनिमल ए बी लिखा गया है, बी लिखा गया है इसमें। तो बी में जो साउंड निकलता है उसको क्या बोलते हैं? बजेस। और इसका स्पेलिंग क्या आएगा? BUZZES। 3 नंबर ए काऊ। ए काऊ जो साउंड निकलता है उसको क्या बोलते हैं? मूव। और इसका स्पेलिंग आएगा MOOS, मूव। 4 नंबर ए क्रो। क्रो का जो आवाज़ है उसको क्या बोलते हैं? कॉज। और इसका स्पेलिंग CAWS। नेक्स्ट नंबर क्रो के बाद 5 नंबर ए क्रिकेट। उसका आवाज़ क्या है? चीप्स, श्रीप्स। और इसका स्पेलिंग CHIRPS, श्रीप्स। 6 नंबर ए डियर। डियर का जो आवाज़ है स्नीजेस। और इसका स्पेलिंग SNEEZES, स्नीजेस। 7 नंबर ए डव। डव का आवाज़ क्या है? कूज। और कूज का स्पेलिंग COOS, कूज। नेक्स्ट नंबर 8 नंबर ए डाक। डाक जो आवाज़ निकलता है उसको क्या बोलते हैं? क्वाक्स। इसका स्पेलिंग आएगा QUEAKS, क्वाक्स। क्वेश्चन नंबर 9 एंड एलिफेंट। एलिफेंट का आवाज़ को क्या बोलते हैं? ट्राम्स। तो इसका स्पेलिंग TRUMPETS, ट्राम्स। स्टूडेंट्स, आपको स्पेलिंग याद करना ही पड़ेगा। ओके। नंबर 10 ए गोट। गोट का आवाज़ क्या आएगा इसमें? ब्लीट्स, ब्लीट्स। और इसका स्पेलिंग BLEATS, ब्लीट्स। 11 नंबर ए हॉर्स। ए हॉर्स का आवाज़ को निग्स बोलते हैं, निग्स। इसका स्पेलिंग NEIGHS, निग्स। क्वेश्चन नंबर 12 ए लायन। लायन का आवाज़ को रोर्स, ROARS, रोर्स।
13 नंबर ए माउस। माउस को आवाज़ को क्या बोलते हैं? स्क्विक्स। SQUEAKS स्क्विक्स। नेक्स्ट नंबर 14 नंबर कौन सा एनिमल है? ए मंकी। मंकी जो आवाज़ निकालता है उसको क्या बोलते हैं? चैटर्स। और इसका स्पेलिंग आएगा CHATTERS चैटर्स। नेक्स्ट नंबर 15 नंबर ए स्नेक। स्नेक का आवाज़ हिसेस। HISSES हिसेस। तो स्टूडेंट्स आज हम लोगों ने कुछ एनिमल्स का नाम के साथ साथ उसका जो आवाज़ है वो भी हम लोगों ने आज सीखा। तो आपको आवाज़ का नेम याद रखना है और उसके साथ साथ उसका स्पेलिंग भी आपको याद रखना है। और उसके साथ साथ आप जीके का भी नोट बनाओगे। बुक्स में तो आप करोगे ही, उसके साथ साथ सेमेस्टर 2 के लिए आप जीके का नोट बनाओगे, उसमें करोगे, करके रखना है। ओके। तो स्टूडेंट्स अभी 30 चैप्टर तो कंप्लीट हो चुका है। मैंने आपको बता दिया एनिमल साउंड के साथ, नेम के साथ उसका साउंड। तो स्टूडेंट्स हम लोग नंबर 1 से फिर से एक बार पढ़ लेते हैं। ओके, आप भी मेरे साथ साथ पढ़ोगे। नंबर 1 बुल, उसका आवाज़ को बेलोस बोलते हैं। नंबर 2 बी, AB बजेस। नंबर 3 ए काउ, मूस। ए क्रो, कॉज। नंबर 5 ए क्रिकेट, चिप्स। नंबर 6 ए डियर, स्नीजेस। नंबर 7 ए डब, कूज। नंबर 8 ए डक, क्वाक्स। नंबर 9 एन एलिफेंट, ट्रम्प्स। नंबर 10 ए गोट, ब्रीड्स। नंबर 11 ए हॉर्स, नीक्स। नंबर 12 ए लायन, रोड्स। नंबर 13 ए माउस, स्क्विक्स। नंबर 14 ए मंकी, चैटर्स। नंबर 15 ए स्नेक, हिजेस। तो स्टूडेंट्स अब अच्छे से पढ़ो, याद रखो, उसके साथ साथ आपको स्पेलिंग भी याद रखना है। याद रखोगे, मैं आशा रखती हूँ आप स्पेलिंग याद कर लोगे। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं। तब तक आप घर पे प्रैक्टिस करते रहो। थैंक यू।